हेलो फ्रेंड, वेलकम माय यूट्यूब चैनल मिसू फ्री एजुकेशन। तो जैसा कि मैंने इससे पहले 81 क्वेश्चंस कंप्लीट करवाए हैं स्पेशल फॉर संधि। संधि ऐसे सब्जेक्ट हैं व्याकरण के जो कि सारे एग्ज़ाम में पूछने ही पूछने हैं, चाहे वो 4-5 रूप में आए या फिर 10-15 रूप में। तो फिर आपको संधि पढ़ना बहुत मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि संधि के सामान्य या हाई लेवल के क्वेश्चंस आते रहते हैं, जिसका जो पेपर होता है उसके अकॉर्डिंग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। निराधार में प्रयुक्त संधि है, तो निराधार में प्रयुक्त संधि है, इसमें 3 ऑप्शन दिए हुए हैं, जो कि आपका निराधार जो है विसर्ग संधि है, बाकी 3 ऑप्शन गलत है। निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है? तो निम्नलिखित शब्दों में से जो विसर्ग संधि है आपका वो है ए ऑप्शन, अतः प्लस एवं, यानी अतः एवं जो कि मिल के बनेगा, अतः प्लस एवं 2 शब्दों से मिलकर बना है। बाकी ये नरेंद्र, नर जोड़ इंद्र, ये स्वर संधि है। सज्जन यानी सत प्लस जन, यह व्यंजन संधि है। सदा प्लस एव से सदैव बन। आगे बढ़ते हैं। तो निम्नलिखित शब्दों में से किसमें व्यंजन संधि है? तो निम्नलिखित शब्दों में से जो आपका सी है सत्कार, सत्कार व्यंजन संधि है। बाकी ये तीनों जो है ये सप्तऋषि स्वर संधि है, निराधार जो भी है स्वर संधि है, और हिमालय भी जो है वो स्वर संधि है, यानी सी ऑप्शन आपका सही है, सत्कार जो कि व्यंजन संधि है। अ प्लस ई बराबर ए स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? तो अ प्लस ई बराबर ए जो है स्वर संधि के गुण संधि को व्यक्त करता है। और दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ संधि नहीं होगा, वृद्धि भी नहीं होगा, यड़ भी नहीं होगा, यह गुण संधि होगा। आगे बढ़ते हैं। सत प्लस चरित्र बराबर सच्चरित्र किस संधि का उदाहरण है? तो सत प्लस चरित्र बराबर सच्चरित्र, यह व्यंजन संधि का उदाहरण है। और बाकी तीनों ऑप्शन गलत है। यह स्वर संधि, विसर्ग संधि और दीर्घ संधि तो बिल्कुल नहीं होगा। और सच्चरित्र बराबर चरित्र, यह व्यंजन संधि आपके ये जो त में हलंत लगा है और आगे चरित्र, तो व्यंजन संधि को पहचानने का यही नियम होता है कि जो फर्स्ट शब्द का जो अंतिम वर्ड होता है वो हलंत लगा रहता है, और जो उसका पहला अक्षर मिल के सच्चरित्र यानी कि त जो है च में च का रूप धारण कर लेता है। इस प्रकार से व्यंजन संधि हो जाता है। अधः प्लस गति यानी अधोगति, तो अधः में देखिए विसर्ग लगा है। विसर्ग संधि पहचानने का सबसे आसान तरीका यही होता है कि जो अगर 2 शब्द बटे हुए आपको दिखेंगे और पहले शब्द के अंत में जो विसर्ग लगा होगा, अनुस्वार होगा, वह विसर्ग संधि होगा, तो डेफिनेटली यह बी यानी विसर्ग संधि है। बाकी तीनों गलत है। उत प्लस हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? तो उत प्लस हार के योग से बनेगा उद्धार, यानी जो अगर ये नियम है व्यंजन संधि का, अगर त के बाद अगर कोई भी वर्ड आता है तो त जो है अपने 5वें रूप में हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। 89 क्वेश्चंस, यानी कि आपका ये जो है दृगंचल का सही संधि विच्छेद है, तो दृगंचल का सही संधि विच्छेद है दीर्घ प्लस अंचल। यहाँ पे भी क में हलंत लगा है और आगे अ है, तो क है जो है वो अपने 5वें रूप में थर्ड रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो ये दृगंचल का सही संधि विच्छेद है सी ऑप्शन, दृग प्लस अंचल। बाकी गलत है आपके। इसी प्रकार से आगे है पवन का सही संधि विच्छेद क्या है? तो पवन का संधि विच्छेद है पो प्लस अन, यानी सी ऑप्शन, पो प्लस अन मिलके पवन बनते हैं। बाकी प प्लस अवन, प प्लस वन, प प्लस अन, ये तीनों ऑप्शन गलत है। पवन का संधि विच्छेद है पो प्लस अन, यानी सी ऑप्शन। यथार्थ में कौन सी संधि है? तो यथार्थ में आपका दीर्घ संधि है। बाकी यड़, गुड़ और वृद्धि संधि नहीं होगा। 93 का देखिए, महोदय में कौन सी संधि है? तो महा जोड़ उदय, महोदय,
महोदय में आपका 93 का सी ऑप्शन सही है, महोदय में गुण संधि है। 94 मतैक्य में कौन सी संधि है? तो मतैक्य में आपका डी ऑप्शन सही है, वृद्धि संधि होगा यह। मतैक्य में वृद्धि संधि है, बाकी तीनों ऑप्शन ये गलत है। दीर्घ य और गुण तो बिल्कुल भी नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं 95 क्वेश्चंस। तो 95 क्वेश्चन में जो है यशोधरा शब्द का संधि विच्छेद है, तो यशोधरा शब्द का सही संधि विच्छेद है डी, यश प्लस धरा यानी यशोधरा। इस प्रकार से संधि के 95 क्वेश्चन मैंने आज कंप्लीट किए हैं। हो सकता है आपके लिए काफ़ी ये मददगार साबित हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।